नमस्कार मित्रों, मेरे तथा भाइयों तथा मेरे बहनों और मेरे देशवासियों। मैं आज ऐसा विषय ला रहा हूँ कि आपको उसका रिजल्ट एकदम पावरफुल मिलेगा। बच्चों को कैसा देना है, बड़ों को कैसा देना है, ये फार्मूला मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ और इसका रिजल्ट बहुत बेटर है। मेरा प्रैक्टिकल नॉलेज है ये। तो पहला प्रथम मैं आपको एक कासनी करके सिरप आता है। कासनी ये 2-2 चम्मच बड़े ले सकते, 18 से 20 साल 50 साल 2-2 चम्मच 3 बार भी ले सकते, 2 बार भी ले सकते। अगर 5 साल का बच्चा है तो 5-5 ml सुबह शाम, 2.5 साल का बच्चा तो 2.5 सुबह शाम दे सकते हो उसको। इतना बेहतर और अच्छा और स्वस्थ और मस्त दवा है। मेरा खुद का अनुभव है इसके ऊपर। और दूसरी बात, किसी को अगर खांसी है, बड़ों को, ये तो हो गई बच्चों की बात, बड़ों की बात होगा। अगर कोई बड़ा आदमी है उसको खांसी है, जो जाति ने कितने दिन हो गए, 8 दिन 15 दिन, उसके लिए एक चंद्रामृत करके आता है टैबलेट। देखो ये चंद्रामृत टैबलेट, एक एक गोली सुबह शाम लेना। 1 चम्मच शहद है, 1 चम्मच शहद, 1 गोली और 15-20 बूंद अदरक का रस। गोली को आटा करने का, दोनों को मिक्स करके चाटन करके उसको सुबह शाम भोजन के बाद देना है। फिर 1 घंटे के बाद एक कासनी सिरप ले सकते हो। कासनी सिरप ये बड़ों के लिए, 18 से 22-50 साल के बच्चे और बूढ़ों और जवान के लिए ये 2-2 चम्मच ले सकते हो। और मैंने आपको बताया ना, ये गोली चंद्रामृत, 1 गोली को पाउडर करने का, 1 चम्मच शहद, 15-20 बूंद अदरक का रस, सुबह शाम चाटन करावे। फिर ये सब होने के बाद तेल तलेला खट्टा जो डॉक्टर बताते हैं, और खांसी के अंदर आपको क्या खाना क्या नहीं खाना, और नॉर्मली सबको पता है ये सब चीज़। बाहर की वस्तु, समोसा भजिया है तो आपको मैदा वगैरह, तेल चिकन, ठंडा पानी, कोल्ड ड्रिंक, ये सबको आपको मालूम है, तो ये बताने की मुझे ज़रूरत नहीं है। फिर सोने के टाइम में त्रिफला चूर्ण आता है। त्रिफला चूर्ण ये सोने के टाइम कंपलसरी लेने का आपको। इससे जो आपका कफ है ना, पेट से निकल जाएगा। बाकी का जो नाक से है और मुंह से भी निकल जाएगा ये। और इतना बेहतर रिजल्ट मिलेगा, कैसी भी खांसी रहेगी आपकी, कैसी भी, एकदम बेटर और बहुत बेस्ट है एकदम। आप यूज़ करना, आपके दोस्त लोग को भी बताना, आपके परिवार को बताना, आपके सगा संबंधियों को बताना। आपको बोलेंगे कहाँ से फार्मूला मिला, बहुत अच्छा है, मेरे बच्चे अच्छे से, आपको खुद थैंक यू बोलेंगे। और ये चैनल आपको पसंद आया हो तो मुझे सब्सक्राइब और लाइक करो और मुझे आगे बढ़ने का मौका दो, और मैं और भी अच्छी जानकारी सत्य दे सकूं। जय माता जी मित्रों, मेरी चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करो, आगे मैं हिम्मत जुटा सकूं और एकदम बेस्ट से बेस्ट वीडियो बना सकूं। जय माता जी।